अरे तो मजा आया। तो 15 चला रहा, 15 में नहीं चल रही होगी। बंदा देखा था अभी मैं जो उसमें समा डैमेज दिया मैंने डैमेज बहुत दिया इसके साथ। अरे बहन जो पेल गया, रे पेल गया, खत्म कर दिया पूरा। इसका हेड ही पड़ने रह गया यार। क्या वक्त अब देखो सही चल रहा है मेरा गेम, अब सही चल रहा है, मजा आ रहा है। मजा कि नहीं चल रहा। 4 नंबर थोड़ा बहुत बढ़िया जो रखा रहा तुम भाई। आगे दोबारा बूट बनाऊंगा साढ़े का। यूएमपी थोड़ा सही पड़ गई बहन जो उसकी, हम सही कर गए यूएमपी उसकी। Awesome. Thanks. Awesome. एक नीचे गिरा बंदा। जीत ही नहीं मिलेगा उस घर में है बंदा। ओए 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 वहीं मौली पड़ी है। अरे मैं चल गया था। पेल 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 डैमेज है। अरे यार ये पीछे भी तो बंदा Watch आ गया। out. Mark the location. Watch out. पीछे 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 बंदा है, घर में घर में घर में घर Mark में the घर में बंदा है, location. घर में। पेल दिया क्या? Mark the location. अरे यार 4 नंबर यही कह रहा था, 4 नंबर सुन नहीं पा रहा क्या? ताकि उसमें बंदा आया तो उसे पहले खत्म करना था। क्योंकि वो इतना डैमेज था बहुत ज्यादा। रिसोर्स मारे हैं मैंने। डिलीट और क्या कर रहा था मैंने कि यार रिसोर्स पहले मार। मेरे पास भी गैप शूटर था यार।
कैप शूटर से जा। यहाँ से बंदा गायब हो गया। वो नहीं मारा, कैंप करके बैठा हूँ मैं। या जादू पता नहीं कौन सा पे। Marked a location. पूरा नॉक मैड मैक्स ने मारो। एक नंबर के पास है बंदा। मार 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 मेरी जान, बहुत अच्छा मौका है। अभी नहीं, रुक जा। ऊपर मार, ये हुई ना बात। एक बार मार्क कर देकर यार यहीं पे। Watch out! हाँ मार साले का हेड। मार, आगे बढ़ा के मार थोड़ा। ये हुई ना बात। जिस घर में जा रहा था बंदा, उस घर में बंदा है। बहुत बढ़िया उसने भेज दिया। Victory belongs to us.